तेरे कुन पे यकीन रख के मौला हमने भी दुनिया को सहारे छोड़ दिए। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह जस्सी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह अज बहुत ही वीडियो कमाल दी होने जा रही है। वीडियो विच अज जो खास चीज़ है वो तुसी थोड़ी ही देर बाद जाके वेखोगे। जो अपना सफ़र करने स्टार्ट बहुत ही खूबसूरत वीडियो होने जा रही है। मुकम्मल वॉच वीडियो फिलहाल ऐसे जा रहे हैं जाके हम दिखाने के किस चीज़ से ट्रैवल अपना शुरू है। एक बाइक पे 4 जने बैठे हैं। देखो चलाने वाला ड्राइवर तो मैं पिछले नहार गर्मी काफ़ी ज़्यादा है तो तकरीबन जड़े ने इतों 4 किलोमीटर दूर है जाके पहुँच कर थोड़ा बगैर वीडियो होते हुए। तो जी हम घरे भी पहुँच गए तकरीबन 5 मिनट का रस्ता रह गया है। पेट्रोल ले लिया ये भी टैंकी करवा ली थोड़ा जहा लीटर च पाया है तो लीटर जरा है गैलन च पवा लिया। हम पहुँच चले करीब ही रात दी घड़ियाँ बहुत ही करीब ने बहुत ही कमाल दी अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो होने चाह रही है। पहुँच चुके हैं शोरूम पे। अल्हम्दुलिल्लाह हम देखने गड्डी पसंद करने अपनी लैके हम होंगी साड़ी वापसी। हाँ तो हम दिखाना गड्डियाँ शोरूम से आ गई क्योंकि आ गई है अपने को गड्डी अल्हम्दुलिल्लाह जो हो चुकी है पसंद। ये लैके निकलने हैं वापसी। ठीक है तो जी अल्हम्दुलिल्लाह से करवा चुके हैं कैश वगैरह हो चुके हैं। उस तो बाद गड्डी भी सूँ रिकवरी हो गई है जाके से लैके ना जा सकते हैं। गड्डी माशाल्लाह तुम देख सकते हो नवी का फिर अपनी जा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रिकवरी हो चुकी है बाइक की माशाल्लाह देख सकते हो कि दिल करवा छड़िया है। बड़ी खूबसूरत थोड़े दोस्तों वास्ते एक तोहफा सी जो मैं चीज़ तुम दिखाई है। न्यू बाइक लाई है दोस्तों वास्ते एक गिफ्ट सी बाइक लाई है न्यू तो जैन कह रहा है एक सूफी डॉक्टर सूफी का बर्गर खा लीए मतलब कि 700 रुपये का बर्गर है। तो उस बाद कहता हाँ जी उस बाद कहता आन के ना बोतल पी गई है बाद आन के ना मेरे तो लस्सी का गिलास भी पी लाँगे। यदि सोच वेखो यदि सोच सलाम मैं सोचना कि बाइक जी वापस करानी पैनी है यार। लो जी फिलहाल हले बाइक कटवाई है तो पिछले तुम मेरे देख सकते हो कि खड़े ने मुलाजम अपने आंदे सारी सब तो पहला गड्डी चली है साड़ी सिर्फ 6 किलोमीटर लैके हले घर जान डे आ जाए वापसी तो चलान हो गया अज अपना माशाल्लाह। फर्स्ट चलान जरा हो भी गया है यार। कैसा अजीब तरीका पाया गया कि हले मैं लैके घर जान डे हेलमेट वगैरह तो सन पहला बनवाया है कि कोई मसला ना बने। सन पहला बनवाया कि यार कोई मसला ना बने इस वजह तो हेलमेट जाकर लेना है तो हले बाइक लैके तो मैं जान डे आ जाए घर में तो पहले ही चलान हो गया। वाह यार जी चलान तो बाद आ गए डॉक्टर सुफे वाले को एसोसीएट हो लगवाए ने बर्गर क्योंकि ये इन्होंने दी जा रही है बाइक की पार्टी। बाइक लईए नहीं तो हूँ इन्होंने दी जा रही है पार्टी कि यार पार्टी हम देखो की आर्डर करते हैं। तेरे कुन पे यकीन रख के मौला हमने भी दुनिया के सहारे छोड़ दिए। अल्हम्दुलिल्लाह चलान तो बाद आराम से बैठ के सामने खड़ी है बाइक अपनी आराम से बैठ के ना डॉक्टर सूसी वाले को खा रहे हैं पीते हैं ड्रिंक करन डे उस तो बाद पिज्जा लगवाए हैं। पिज्जा कहता है सिंगर लगवाए ने सिंगर बड़े सॉफ्ट होंगे बड़े गुजर वाले मशहूर ने सूफी वाले बहुत ही मशहूर है सिंगर। 2 घंटे तकरीबन यदा वेट किया जो सू 15-20 मिनट हो गए बस बैठे हैं कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीती है। उस तो बाद सिर्फ सानू ना 15 मिनट तो 20 मिनट जो इस चीज़ में लगे। ये देखें जी फिर से नुकसान हो गया है। सैन का इधर चादर लिया वो फट गया पकड़ते पकड़ते ना लेने लगे थे वजह से ये भी फट गया यार।
कैसा यार नुकसान पे नुकसान हो जाए। बाइक तो नहीं ली है लेकिन नुकसान पे नुकसान होता जा रहा है। तेरे कुन पे यकीन रख के मौला हमने भी दुनिया के सहारे छोड़ दिए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह टोटल जिन्ना खर्चा बाइक ते आया ना घर ले आन तक वो तो दस। चलो सब तो पहला जी 1,60,000 रुपए की बाइक, 8,000 रुपए के उत्ते कागज़ करदे थल्ले जो आइए ना जिस टाइम जिन्हें बंदे ने दुमशियां लानियां होंदियां ने कोई उन्होंने सजावट वगैरह करनी बाइक की उन्होंने ना तकरीबन तुसीं वो अपनी खुशी नाल 500 जो ना लाजम देना पैंदा है। अच्छा जी वो 500 हो गया। उस तो बाद बाहर कट के तेल तुसीं जो नाल लैके जाना वो हुंदा जी तेल तुसीं डाल के वापस लैके आ रहे हो। उस टाइम अगर कोई चलान वाला लभ जाए ना तो चलान 2,000 रुपए का होना है। वो 2,000 रुपये एंटर लाजम कर लेना बिच क्योंकि असं जिस टाइम पंजाब तो कड्ढी सी ना बाहर बाइक तो उस टाइम ही साडा तकरीबन 2,000 रुपये का चलान उस वक्त क्योंकि कह रहे सी वाले कि हैलमेट क्यों नहीं पहने। मैं हल तो यार लैके निकले हाँ जाके हैलमेट लाइसेंस पहला ही तो बनाई सी बनाया ही कि लाइसेंस कोई भी रुकावट ना यार होवे तो उही कम होया। फिर बाहर कटते हैं सारे 2,000 रुपये का चलान। उस तो बाद फिर पार्टी दोस्तों ने देनी ही वो पार्टी वगैरह दे के उस तो बाद घर लैके घर वास्ते भी कोई मिठाई लैके आनी सी वो फिर अगों दोस्त जो पिंड उन्होंने छोटी मोटी पार्टी दी ये टोटल खर्चा तकरीबन तुहानू जी ना 80,000 रुपये च बाइक पै जाती है। 1,80,000 रुपये की जी ना टोटली फिलहाल फाइनली दोस्तों चैनल सबसक्राइब नहीं किया घंटे प्रेस नहीं किया जल्दी ना घंटे प्रेस कर लैन कि नैक्सट वीडियो थोड़ा तक जल्द तो जल्द पहुँच सके। मिलने नैक्सट वीडियो नाल। इस तो बाद जी वीडियो साड़ी आई ना वो ले लेंदे आई है हुण सेल दा यार ये दिन करीब आ चुके ने ते हुण ले जेह्ड़े ना सेल करने ने 3 ऐ ले लेने ते एक किधर गया ना एक ऐ ले ला जे आ काला फिरन डया एक लाल फिरन डया है विच 3 आ दूसरे च ठीक है। ये हुण बेचने आपां ने ये हुण तैयारी लगे हैं कि जल्द तो जल्द जेह्ड़े ना सेल हो जान। तो अलहमदुलिल्लाह इस तो बाद नैक्सट वीडियो जेह्ड़ी ना इन्ना ते आएगी।